दुनिया में मौजूद सबसे महंगी चीजें, सबसे पहले सबसे महंगा फोन है आईफोन 6 फाल्कन सुपरनोवा, वो भी पिंक डायमंड के साथ, जिसका प्राइस है लगभग 410 करोड़ रुपीस और ये अपने भारत में ही है। जी हाँ, इसकी ओनर नीता अंबानी जी है। नेक्स्ट है सबसे महंगी कॉफी कॉपी लुआ, जिसके पर कप की प्राइस 50,000 से 80,000 रुपए तक होती है और ये एक जानवर की पॉटी से बनती है। जी हाँ, आपने सही सुना, सबसे पहले इसे पके हुए कॉफी बीन्स खिलाए जाते हैं, जिसके बाद वो पॉटी करती है, जिसे सुखाकर ये उसे डब्बे में पैक कर बेच देते हैं कॉफी की तरह। मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया गया हमारे